भाई गाड़ी है थार रॉक्स और इसके अंदर ना एक प्रॉब्लम आ रही है। ये देखो, जब भी हम स्टीयरिंग को ना ऐसे घुमा रहे हैं तो ये आवाज सुनो आप, ये देख रहे हो, खुट खुट आवाज कर रहा है। तो इसको जो है बिना कोई पार्ट चेंज किए ठीक कैसे करना है, चलिए आपको तरीका बता देता हूँ। तो ये स्टीयरिंग के नीचे साइड में ये जो कॉलम है, इसका ये 14 mm का बोल्ट जो है, इसको खोल के आपको बाहर निकाल लेना है और इस तरह से थ्रेड लॉक लगा के जो है वापस इसको टाइट कर देना है हमें, ठीक है। तो ये जो है फुल टाइट हो गया, ठीक है। और ये इंजन साइड में जो है यहाँ पे एक बोल्ट लगा हुआ है, इसको भी खोल के हमें वापस टाइट कर देना है। और नीचे साइड में ये जो रैक लगा हुआ है, स्टीयरिंग रैक, ये बोल्ट भी खोल के वापस हमें थ्रेड लॉक लगा के इसको भी हमें टाइट कर देना है फुल। तो तीनों बोल्ट जो है हमने फुल टाइट कर दिया थ्रेड लॉक लगा के। और अभी आप आवाज सुनो, देख रहे हो आवाज एकदम से गायब हो गई। तो ये छोटा सा काम है, आप इसको करा लो, आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी।